Tambalina poza shab. ना दे कमी है बच्चे बेटा ना दे देगा ना दे पहचान देगा हाँ माशाल्लाह जी ये हमारा रूफ गोट फार्म है ये बात है आज मौसम काफ़ी ख़राब है adesso non deve stare ormai Tambalina dammi pensa che li diventa ये शेड बनाया हुआ है लेकिन अभी कंप्लीट नहीं है अभी काफ़ी सारा काम बाकी है इसमें वो टेलेनॉर टावर सामने नज़र आ रहा है ये ओवरव्यू है हमारे विलेज का ये सारा तो सके तातो इताला वीडियो बासा गोता बदना खुली गना चक बापी लगे ये सोलर अभी ऊपर लगाना है इसके ऊपर शेड के ऊपर कुछ तो मैंने लगाए हुए वो देख रहा है ऊपर और ये अभी बाकी बचे हैं तो ये इंशाल्लाह ऊपर इसकी सेटिंग कर रहे हैं तो ये भी ऊपर लगाएंगे ये रूम है बकरियों का मोर खसा देव तड़ला उस पर मोर तंगई का ना बेटा दीज़ रहते ना उतारा हाँ हाँ